कमिश्नर डोडा अरविंदर सिंह जी ने आदेश दिया था कि आज तमाम डिपार्टमेंट्स डिस्ट्रिक्ट डोडा में जो है वो अपना अपना रोल निभाएं, और जो आदेश था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑपरेशन शील्ड, इसको कामयाब करना था। इसका मेन मकसद यही था कि यहाँ के लोगों को प्रिपेयर रहना होगा। किसी भी किस्म की आपदा आ सकती है, या कहीं एक्सीडेंट्स होते हैं, या कहीं भूचाल आता है, तो हमारा जो इंजर्ड लोग हैं उनको हॉस्पिटल्स के लिए शिफ्ट किया जाता है। तो आज की एक्सरसाइज जो थी वो 5 बजे शुरू हुई थी और अब ये 7:15 बजे जो है ख़त्म हो रही है। इसमें पहले फेज़ में आपने देखा कि इंजर्ड को हॉस्पिटल में लाया गया, उनका इलाज करवाया गया और कुछों को बाई एयर लिफ्ट किया गया। दूसरे फेज़ में बिजली को ऑफ किया गया, ब्लैकआउट किया गया, ताकि तमाम लोग जो हैं अपने अपने घरों की सोलर लाइट्स या इन्वर्टर की लाइट्स को बंद कर दें। तो ये प्रिपेयर्डनेस बहुत ज़रूरी है। आने वाले वक्त में ये आदेश था, ये किया गया। थैंक यू सर।